3 ऐसे पक्षी जो इंसानों की गलती के कारण जल्द ही विलुप्त हो जाएंगे। नंबर 1, रेड हेडेड वुल्टर। ये गिद्ध कभी आसमान के सबसे ताकतवर और जरूरी पक्षियों में गिना जाता था, लेकिन दवाइयों और जहरीले केमिकल्स की वजह से इसकी आबादी 90% से ज्यादा घट चुकी है। आज यह गिद्ध दुनिया के सबसे इंडेंजर्ड पक्षियों में गिना जाता है। नंबर 2, व्हाइट बेलीड हेरन। ये बगुला जितना खूबसूरत है उतना ही रेयर भी है। पूरी धरती पर इसकी संख्या 50 से भी कम बची है, यानी अगर एक छोटी सी गलती भी हो गई तो ये प्रजाति हमेशा के लिए इतिहास बन जाएगी। नंबर 3, सोशेबल लैपविंग। कभी हजारों की संख्या में दिखाई देने वाला ये सुंदर पक्षी अब ढूंढने पर भी मुश्किल से मिलता है। मौसम में बदलाव, खेती के तरीके और इंसानी दखल इसकी आबादी को तेजी से कम कर रहे हैं। आज इसकी गिनती दुनिया के विलुप्त होने वाले पक्षियों में